Bas. One more time. Bas. Relax. Right, left. हाँ, good. Yes. बिल्कुल use. Welcome to my channel. Here we learn about chiropractic procedures from various famous chiropractors around the world. Please make sure to check out the links and explore their channel. Thank you so much for watching the video. Make sure to subscribe to channel and press the bell icon for notifications when I upload a new video. हाँ, और जैसे राइट में इस साइड में पेन, जैसे राइट होते ही बस पेन, लेफ्ट में हाँ। सबसे पहले आपका असेसमेंट करते हैं, उसके बाद अलाइनमेंट करते हैं। ओके। ये टाइट हो रहा है। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, रिलैक्स, उल्टा लेटिए आराम से, धीरे धीरे एक बार। ये वाला पेन सबसे ज़्यादा है। ये वाले पैर को फोल्ड कीजिए, लूज करिए, लूज उठाइए, बिल्कुल लूज। सांस लीजिए, छोड़िए, बस सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, बस रिलैक्स, सॉरी। सांस लीजिए, छोड़िए, लाई डाउन स्ट्रेट, सीधा लेटना है आपको। सांस लीजिए, छोड़िए, यस, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, वन मोर टाइम, बस रिलैक्स, लूज, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, थ्रस्ट। लेफ्ट शॉर्टन हो रहा है, हाँ, ये छोटा, इसको अलाइन करते हैं। रिलैक्स, लूज, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, बस। अभी देखिए, इक्वल है। Relax, breathe in, breathe out. Okay. प्लीज बैठिए आप। गर्दन के पीछे लाइए हाथ, रिलैक्स, एल्बो नीचे लाइए, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, वन मोर टाइम,
बस रिलैक्स, सॉरी। हाँ, नेक के पीछे लाइए हाथ, लूज छोड़िए, एल्बो नीचे, सांस लीजिए, छोड़िए, लूज छोड़िए, लूज। बस टर्न मेरी तरफ करना है आपको। फोल्ड, स्ट्रेट, ऐसा ही जॉइंट, लूज, सांस लीजिए, छोड़िए, बस वन मोर टाइम, सांस लीजिए, छोड़िए, बस ये थ्रस्ट करना था। डन दैट साइड। लॉक, नेक को इधर घुमाइए, रिलैक्स कीजिए। हाँ, अच्छा चल रहा है सर, बढ़िया। सांस लीजिए, छोड़िए, वन मोर टाइम, वन मोर टाइम। सीधा लेटिए, लाइए, यस, रिलैक्स, पास लाइए दोनों पैर, पास लाइए, पास लाइए, वेट खोलिए, खोलिए एक बार, पास लाइए, पास लाइए, बस इसको फोल्ड कीजिए दोनों पैर, ये वाला भी फोल्ड, ऐसा खोलिए, मेरे हैंड रोकिए, मेरे हैंड को लॉक करना है, पास लाइए, क्लोज, आई लेके आइए पास एक बार, लाइए, रिलैक्स, ओपन कीजिए, दोनों खोलिए, जोर लगाइए थोड़ा, यस, लगाइए जोर, ओके, और लगाइए थोड़ा जोर अभी वापस, लास्ट, यस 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 यस, गुड, आएगा। ये एक्चुअली इसमें कैसे पेन हो रहा है, जैसे अपन बटरफ्लाई जो हाँ, लाइक पुल करते हैं ना, ये प्रॉपर नहीं सीधे टच नहीं हो रहा है, टच हो जाता है, ये नहीं हो रहा है टच, और उसकी वजह से पूरा पेन कर रहा है। इसको यहाँ से सीधा कीजिए, इसको सीधा कीजिए, इसको फोल्ड कीजिए, लीजिए, ढीला छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स, ये पेन है, आप पैर को ये टर्न कीजिए, हाँ ये लेफ्ट, हाँ ये मूवमेंट कीजिए, ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए, बस, बस थोड़ा सा, बस थोड़ा सा मूवमेंट कीजिए, वही राइट लेफ्ट, हाँ गुड, यस यस, रिलैक्स, फेस उधर करके बैठिए, इसको कुछ और करवाते हैं, बैठिए, हाँ, जबरदस्त पेन कर रहा है ये जॉइंट। उल्टा लेटिए एक बार, सांस लीजिए, छोड़िए, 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 बस बस बस, बस बस, रिलैक्स, सॉरी, इसे ठीक लगेगा आपको भी, बैठिए एक बार धीरे धीरे, ये हाथ दीजिए, रिलैक्स कीजिए, ओके,
ये वाला हाथ दीजिए, रिलैक्स कीजिए, ओके रिलैक्स कीजिए, यस ब्रीद इन, ब्रीद आउट। यहाँ आइए, एक बार खड़े होइए, मेरे हाथ के ऊपर हाथ लॉक कीजिए, एल्बो आगे टच कीजिए, सांस लीजिए, एल्बो आगे टच कीजिए, सांस लीजिए। नहीं नहीं ठीक हो जाएगा, ओवरऑल सर सारा ही टाइट। इस वाले हाथ को यहाँ रखिए, यहाँ रखिए, एल्बो को पीछे की तरफ शिफ्ट करना है, वेट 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 वेट, अभी लेके आइए पीछे, एल्बो पीछे, एल्बो पीछे लाइए, एल्बो पीछे, ये वाला एल्बो पीछे, ओके इधर लाइए, वेट वेट लेके आइए एल्बो पीछे, ओके रिलैक्स, रिलैक्स, वॉक करिए थोड़ा सा। मैं पूजा बागला जयपुर से हूँ। मुझे बैक में प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा थी, तो डॉक्टर पंकज सर के पास मैं आई थी फर्स्ट टाइम। मैं यूट्यूब से देख के आई थी, तो उससे मुझे तब मैं आई थी, बैक में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी। अब उससे कहीं ज़्यादा रिलीफ मिला है मुझे। Do not forget to subscribe the channel and press the bell icon to receive notifications about my latest videos. Thanks for watching and see you with a new video soon.